अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम बना रहे हैं बकरे के गोश्त का पुलाव, जो कि बहुत ही मज़ेदार होगा। आप लोग उँगलियां चाटते रह जाएंगे। ऐसे जो मैंने सबसे पहले इसमें अज़ा शामिल किए हैं वो है प्याज, टमाटर और लहसुन और बकरे का जो था वो गोश्त। अब मैं इसको उबालने के लिए चूल्हे के ऊपर रख रही हूँ। हम सबसे पहले जो है वो प्याज ब्राउन करेंगे। प्याज को ब्राउन होने के बाद हमने इसके अंदर जो था वो ऐड किया था नमक, मिर्च और हल्दी वगैरह, और जो गोश्त उबलने के लिए हमने रखा था वो हमने इसके अंदर ऐड कर दिया। जो है इसके अंदर हम लोगों ने गोश्त की जो यखनी है वो ऐड की है। अब जो है वो हम इसके अंदर चावल ऐड कर रहे हैं। जी, हमारा मटन पुलाव जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है, यानी कि बकरी के गोश्त का पुलाव। देखने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी लग रहा है, बहुत ही मज़ेदार है। आप एक दफ़ा बनाएंगे तो उंगलियां ही चाटते रह जाएंगे।